This is over chapter 10 of day 2, and chapter name is Pythagoras Theorem. Well, Pythagoras Theorem is actually linked with right angle triangle. In our previous classes, we have learned different types of triangles. Some of them were acute, some of them were obtuse triangle, some of them were equilateral, and so on. And there is a very specific type, and we call that type as right angle triangle. आप लोगों को पता होगा इसका, हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं इसका. Well, the right angle triangle is actually that type of triangle in which two sides of the triangle is attached with an angle of 90 degree. ठीक है. This is a type of triangle in which two of its sides, they are attached with an angle of 90 degree. इसमें सिर्फ ये बात याद रखने वाली है. So if the two sides are attached with an angle of 90 degree, it means this side and this side, they are perpendicular to each other. Perpendicular कब होती हैं lines? When they are joined with an angle of 90 degree. Got it? So ये हमारे पास right angle triangle की definition है. Well, in exams, we actually don't know, हम लोग वहाँ D रख के angle तो नहीं measure कर सकते that whether the angle is 90 degree or not. So there is a specific जिसे कहो sign to represent right angle triangle, and the sign is of this box. This box is like very important. So whenever you see two sides joined with this box, it means that this whole triangle is right angle triangle. Got it? Most of the time in the exams, if they gave you like a right angle triangle, it's like they will mention this box. ये box, इस box का ये मतलब है कि ये दो sides जो हैं, they are joined by an angle of 90 degree. ठीक है? So remember this thing. Now, recognition हमारी होगी that how we recognize that whether the triangle is right angle triangle or not. So this is one of the very important point, that if the two sides of the triangles are joined with 90 degree and there is a box like this, a square type thing, then we can say that this is a right angle triangle. So if there are a bunch of triangles in front of you and they ask you to just separate the right angle triangle, so you just have to see this box. If the box is there with the triangle, then it is a right angle triangle. Now the second thing, it's like we know that the longest side of the triangle is opposite the largest angle. So we, in actual, this is for example a triangle. So in a triangle there are three angles. See, this is angle number 1, angle number 2, and angle number 3. So by this statement is actually stating that the longest side, it means if there are three angles, we are having three sides also. This is side number 1, side number 2, and side number 3. So he's saying that the longest side of the triangle is actually the opposite of the largest angle. For example, मेरे पास ये triangle एक बना हुआ है. It means that this angle is the largest angle of the triangle. ये angle भी इससे छोटा है इस वजह से, and this angle is also smaller than this one. So by this statement, इसमें क्या वो कह रहे हैं कि that the longest side is actually the opposite of the largest angle. So this is the largest angle, so opposite of this angle is my longest side of the triangle. ठीक है, तो ये एक जनरल थ्योरम है, आप लोग याद रखना that if you want to find the longest side of any triangle, it is actually in front of the largest angle of the triangle. ठीक है, now what happened in right angle triangle? Every time the longest the largest angle is 90 degree. Got it?
every time the largest angle of right angle triangle is 90 degree. So the side in front of this square, ये 90 degree का square बता रहा है ना, so the side in front of this 90 degree is actually my hypotenuse or is actually my longest side. इस सबसे longest side होगी triangle की. We are comparing this sides and this sides with this side. So this is the longest side of right angle triangle. And in mathematics, we term that side as hypotenuse. ये चीज़ें आप लोगों को पता होंगी, हम लोग जनरल रिवाइज कर लेते हैं अभी ताकि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना रहे, ठीक है. सो इस स्लाइड में हमने दो कॉन्सेप्ट पढ़े. नंबर वन इज़ हाउ टू रिकग्नाइज अ राइट एंगल ट्राइंगल, हाउ टू सेपरेट अ राइट एंगल ट्राइंगल फ्राम अदर ट्राइंगल्स इफ़ वी आर हैविंग लाइक अ बंच ऑफ ट्राइंगल्स. And the second thing is how to identify the longest side of a right angle triangle. ये दो चीज़ें हमने पढ़ी. Longest side किस तरह right angle triangle की हम identify करेंगे? It is actually in front of 90 degree. Got it? And we are having a proper term for that longest side, specifically in right angle triangle also only. क्या टर्म है वो? दैट द लॉन्गेस्ट साइड ऑफ अ राइट एंगल ट्राइंगल इज एक्चुअली ओवर हाइपोटेन्यूज. दिस इज द स्पेलिंग्स एंड दिस इज द प्रोनाउंसिएशन. हाइपोटेन्यूज वी कॉल दैट लॉन्गेस्ट साइड इज हाइपोटेन्यूज. सो ये दो कॉन्सेप्ट्स आप लोगों ने याद रखे. किसी भी स्लाइड में कोई प्रॉब्लम हुआ तो यू कैन आस्क क्वेश्चन एनी टाइम. जी जी सर, हमारे मैथ्स की जो बुक है वो D2 होगी? अभी तक मैं वही कह रहा हूँ ना, कंफर्म नहीं हुआ मुझे. जब तक ओवरव्यू नहीं मिलता हेड ऑफिस से, उन्होंने कल भी उन्होंने कहा कि सर आप वेट करें, अभी जब ओवरव्यू मिलेगा तो तब पता चलेगा कि कौन सी बुक्स यूज़ कर रहे हैं वो. ओके जी. नाउ दिस इज द प्रैक्टिस क्वेश्चन. ही इज सेइंग दैट आइडेंटिफाई द हाइपोटेन्यूज ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग राइट एंगल ट्राइंगल्स. सी, हर ट्राइंगल के साथ एक स्क्वायर आपको नजर आ रहा होगा एंड दिस वन. सो वी जस्ट हैव टू आइडेंटिफाई द हाइपोटेन्यूज ऑफ दिस दीज ट्राइंगल्स. हाइपोटेन्यूज मीन्स द लॉन्गेस्ट साइड. तो लॉन्गेस्ट साइड इस ट्राइंगल की कौन सी होगी? एनी वन ऑफ यू? ए बी. या ए टू बी, इट्स एक्चुअली ए बी. व्हाट अबाउट दिस वन? DE. Yes. And what about this one? QP. QP. Just like now, you people must know, agar wo hypotenuse agar hame de raha hai ya nahi de raha. It's like quite obvious that in front of 90 degrees is your hypotenuse. That's it. Aap logon ko pata hona chahiye ki ye hypotenuse hai. Ab wo bataye aapko ya nahi bataye, aap logon ko pata hona chahiye. Theek hai ji? So all of these three sides are hypotenuse. I hope the concept is clear. Kisi ko koi problem hai to wo pooch le. Okay, fine. Now we are coming to the Pythagoras theorem. Theorem is actually koi na koi formula hame de deta hai to wo theorem ban jata hai. So there was a scientist or mathematician named Pythagoras. ग्रीक में वो ग्रीक मैथमेटिशियन था. और मैंने थोड़ी बहुत हिस्ट्री इसकी पढ़ी है. सो लाइक नॉट ओनली द पाइथागोरस, दे वर लाइक अ ग्रुप ऑफ रिलीजियस मैथमेटिशियंस. इन लोगों ने सारों ने मिल बैठ के ये थ्योरम निकाल मतलब आप ये कहीं डिस्कवर किया था. और उस टाइम ट्राइंगल्स की डिफरेंट शेप्स पे वो लोग वर्किंग करते थे और उन्होंने ये बहुत बड़ा जिसे कहो अचीवमेंट थी और बहुत बड़ी डिस्कवरी थी इन द फील्ड ऑफ मैथमेटिक्स. तो फिर उसके बाद जो आपके इजिप्शियंस थे उन्होंने ये बहुत ज़्यादा यूटिलाइज़ किया इन कंस्ट्रक्शन ऑफ वेरियस बिल्डिंग्स. एंड ये आप लोग गूगल करना, आपको बहुत इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशंस भी मिलेंगे. वेल, हमारे पास थ्योरम क्या, उसने दिया क्या हमें, व्हाट इज़ एक्चुअली द फॉर्मूला? पाइथागोरस सेड that in actual hypotenuse square ye sirf right angle triangle pe Pythagoras likhta hai. Ye aap log note down kar, right angle triangle
प्लीज नोट इट डाउन दैट पाइथागोरस ओनली अप्लाइज ऑन राइट एंगल ट्राइंगल, दैट्स इट, किसी और ट्राइंगल पे वो अप्लाई नहीं करता. वेल पाइथागोरस सेड दैट इन अ राइट एंगल ट्राइंगल योर हाइपोटेन्यूज स्क्वेयर इज एक्चुअली द सम ऑफ स्क्वेयर ऑफ अदर टू टू साइड्स. ये थोड़ा ज़रा मुश्किल लिखा हुआ है, मैं आपको ज़रा आसान करके बताता हूँ. हाइपोटेन्यूज स्क्वेयर, दिस इज़ माई हाइपोटेन्यूज ऑब्वियसली, सो आई कैन राइट ए बी स्क्वेयर इज एक्चुअली द सम ऑफ स्क्वेयर ऑफ अदर टू साइड. सम ऑफ स्क्वेयर मीन्स द स्क्वेयर ऑफ दिस साइड एंड द स्क्वेयर ऑफ दिस साइड एंड वी हैव टू एड. सो फर्स्ट आई विल राइट सी बी स्क्वेयर प्लस ए सी स्क्वेयर. सो दिस इज एक्चुअली द पाइथागोरस थ्योरम. स्पेसिफिकली अगर मैं इस ट्राइंगल की बात करूँ, अब ए बी की जगह पी क्यू आर एस एंड बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं, तो डोंट कन्फ्यूज योर सेल्फ. द थिंग इज यू जस्ट हैव टू राइट द लॉन्गेस्ट लेंथ हियर विच इज़ ओवर हाइपोटेन्यूज. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. यू कैन चेंज द पोजिशन ऑफ दीज टू, उसका कोई मसला नहीं है. आप ए सी पहले लिख सकते हैं, सी बी बाद में लिख सकते हैं. यू पीपल नो दैट देर इज एन एडिशन साइन हियर, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. बट माइंड दिस थिंग, यू हैव टू राइट द लॉन्गेस्ट साइड हियर which is actually the hypotenuse of right angle. So in actual hypotenuse square is equals to the sum of square of other two sides. ye side main nikalunga uska square karunga, then we have to add the square of the other side, wo equal ho jayega hypotenuse square ke. This is the whole Pythagoras theorem. Write it down. Agar main जनरल टर्मिनोलॉजीज की बात करता हूँ तो मैं लिख सकता हूँ हाइपोटेन्यूज स्क्वायर इज इक्वल्स टू बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर. हमारा जो राइट एंगल ट्राइंगल होता है उसकी टर्मिनोलॉजीज ये हैं कि ये हाइपोटेन्यूज हो जाता है, ये बेस हो जाएगा आपका, और ये परपेंडिकुलर हो जाता है. बट ये आप लोग अभी इतना ज़्यादा कन्फ्यूज हैं क्योंकि बेस परपेंडिकुलर की भी एक अलदर इट्स लाइक बहुत बड़ी इनकी ये कॉन्सेप्ट्स हैं कि बेस और परपेंडिकुलर कौन कौन से होंगे. आप लोग ये चीज़ जहन में रखें, ठीक है. आई होप द कॉन्सेप्ट इज क्लियर. यू जस्ट हैव टू रिमेंबर दैट यू हैव टू स्टार्ट विद हाइपोटेन्यूज स्क्वायर. गॉट इट? दिस इज द लॉन्गेस्ट साइड. हाइपोटेन्यूज स्क्वायर इज इक्वल्स टू द सम ऑफ स्क्वायर ऑफ अदर टू साइड. जो भी दूसरी दो साइड्स आपको नजर आती हैं वो आपने दो स्क्वायर्स बना लें, ठीक है. हम लोग क्वेश्चंस पे आते हैं. Well, we are having question in triangle ABC. AC is equals to 5 centimeter. This is given. BC is equals to 12 centimeter. This is given. Angle C is 90. So this is 90. And us 90 ko usne square bana diya. Calculate the length of AB. We have to calculate the length of this side. So what we are going to use now here, we are going to apply Pythagoras theorem. उसने क्या कहा था कि दैट हाइपोटेन्यूज स्क्वायर इज इक्वल्स टू सम ऑफ स्क्वायर ऑफ अदर टू साइड्स. जी अब मुझे बताएं हाइपोटेन्यूज इसमें कौन सा है? डेफिनेटली ए बी, यही बात है ना. हाइपोटेन्यूज इज ए बी, सो आई एम जस्ट राइटिंग ए बी इंस्टेड ऑफ हाइपोटेन्यूज. ए बी स्क्वायर, नाउ आई हैव टू स्क्वेयर द सम, सॉरी आई हैव टू एड द स्क्वेयर ऑफ अदर टू साइड्स. स्क्वेयर ए सी का होगा पहले. दिस इज द साइड एंड दिस इज द साइड. सो आई एम राइटिंग ए सी स्क्वेयर प्लस बी सी स्क्वेयर. नाउ आई विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज विच हैव बीन गिवन टू मी. ए बी इज लाइक अननोन, so I have to carry out with AB square. What is the length of AC? That is 5 and here 12. Now I have to AB square. I have to expand the bracket. This is 5 square 25 and this is 144. So इसके बाद क्या होगा? ए बी स्क्वायर इज एक्चुअली इक्वल्स टू 169. आई एड दम बोथ. नाउ आई नीड ए बी ना, आई डोंट नीड ए बी स्क्वायर, सो आई विल अंडर रूट बोथ साइड्स. दिस स्क्वायर विल कैंसिल दिस अंडर रूट एंड वी नो दैट अंडर रूट 169
is actually equals to 13. We always write plus minus with under root. So minus ignore ho jayega yahan pe, we are only having plus 13. So plus 13 centimeter is my answer. Got it? We find out the length of AB, that is equals to 13 centimeter. I hope the concept is clear. किसी को कहीं पे कोई confusion है तो मुझे बताएं कि सर ये वाला step समझ नहीं आया या last वाला step समझ नहीं आया या कुछ भी समझ नहीं आया. ये बहुत basics हैं, ये आपने बहुत अच्छे तरीके से concept clear करना. So everything is clear. I hope it's clear. अगर कोई है problem तो आप लोग अभी बोलते. और लाइक कभी भी शर्माना नहीं है इस चीज़ से कि हमने कोई क्वेश्चन पूछा तो बाकी सारे हंसेंगे या कोई ऐसी बात होगी. नो, कुछ भी क्वेश्चन है चाहे बहुत ही उल्टा सीधा है आप पूछें, मैं आपको आंसर करूँगा ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों. ओके, नाउ दिस क्वेश्चन इज़ फॉर यू. आप लोग जल्दी से सॉल्व करें और फिर जो सॉल्व कर लेगा वो मुझे बताएगा कि आंसर्स क्या आए. आई एम वेटिंग फॉर यू. कैलकुलेटर्स आप लोगों के पास होने चाहिए. मैं लिख देता हूँ यहाँ फॉर्मूला. Okay, what is the answer for AB? So the total answer is 10. Okay, it's 10 centimeter. Okay, let's wait for others. किसी का 10 के अलावा आया हो या फिर इस तरह की बात जो करता जाए मुझे बता. Sir. जी. I'm done and my answer is the same. Okay, we are having one more vote for 10. सर मेरा भी 10 है. ओके जी, दो वोट्स हो गए. जी बाकियों का नहीं हो रहा सॉल्व? नो सर. क्यों सॉल्व क्यों नहीं हो रहा? वेल, इसमें मैंने आपको देखो फार्मूला नीचे लिख दिया था दैट हाइपोटेन्यूज स्क्वायर. हाइपोटेन्यूज इज एक्चुअली इन फ्रंट ऑफ 90 डिग्री. हाइपोटेन्यूज का ये बन रही है हमारे पास हाइपोटेन्यूज स्क्वायर. ए बी स्क्वायर इज एक्चुअली इक्वल्स टू बी सी स्क्वायर प्लस सी ए स्क्वायर. ठीक है जी, बस आपने वैल्यूज पुट करनी है. यू हैव टू फाइंड ए बी. तो ए बी एस. ओके, क्या है आंसर? 10. ओके, मेरे पास 3 वोट्स आ गए 10. सो बी सी, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ बी सी? 10. ओके, आपका भी 10 आ गया. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ बी सी हियर? दैट इज 8. एंड जस्ट सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यूज, सी ए, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ सी ए? दैट इज 6. सो इन एक्चुअल मैं अगर इससे एक्सपैंड करूँ, 8 स्क्वायर इज 64, 6 स्क्वायर इज 36. सो इफ आप लोग कैलकुलेटर भी यूज़ कर सकते हैं, 64 प्लस 36 इज ऑब्वियसली 100 डिग्री, 100 आपका आ जाएगा सेंटीमीटर्स स्क्वायर इन एक्चुअल. नाउ आई नीड द वैल्यू ऑफ ए बी. मुझे ए बी स्क्वायर की वैल्यू नहीं चाहिए. सी, उसने क्या कहा, फाइंड द लेंथ ऑफ ए बी. I need the value of AB, not AB square. So I have to get rid of this square. Mera bhi 10 here. Okay, that's great. So it's AB is equals to under root 100 is actually 10. And we have to write the unit here also. So it's 10 centimeter is your answer.
So the length of AB is 10 centimeter. I hope the concept is clear now. जिसको प्रॉब्लम थी क्वेश्चन सार सॉल्व करके दे दिया है मैंने, होपफुली अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. वेल अगर कोई कन्फ्यूजन है तो आप पूछ सकते हैं क्वेश्चन कि सर मुझे अभी यहाँ पे ये नहीं समझ आया, वो नहीं समझ आया. ओके, दिस इज अनदर क्वेश्चन. Now, we are not having any diagram, so it means that we have to draw a diagram first. In triangle ABC, we are having AC is equals 24, BC is equals to sine, 7 centimeter, and angle C is 90 degree. It's like very important information. It means that, and just drawing two lines here that is connected with 90 degree. This is my 90 degree, and this is C. Obviously, yahi baat hogi na. He's saying that angle C is 90 degree. तो मैंने दो lines लगा के C को angle 90 बना दिया. I will join these two lines. ये आपका triangle बन गया. Now I can even write A here and I can even write B here. मैं B A को ऊपर भी लिख सकता हूँ, B को नीचे भी लिख सकता हूँ. Never mind. ये rough image बन रही है, not to the scale है. अच्छा, अब मैंने जो जो lengths उसने given दी हुई हैं, I have to write that lengths. The first one is AC, which is 24 centimeter. The second one is BC, which is 7 centimeter. So we have to find the length of AB now. Theek hai ji? We have to find the length of AB. It's like very simple again. Hypotenuse square, which is my ABC. This is my hypotenuse. So AB square is equals to BC square plus AC square. So AB square is definitely unknown. I know the value of BC, which is 7. So 7 square plus AC is 24 square. Now I have to expand. I know that the square of 7 is 49 and square of 24 is 576. I have to add them both. 625 I'll get. So I just have to carry it with this AB square. Okay, G. Again, I'm saying I just need the value of AB, but here I got the value of AB square. So I have to under root this thing. If I am underrooting one side, I have to underroot the other side also. In mathematics, अपनी तरफ से कोई चीज़ addition, subtraction आप एक side पर नहीं कर सकते. अगर आप एक side पर कोई चीज़ कर रहे हैं, operation लगा रहे हैं, वही operation आपने right hand side पर भी लगाना है. Okay जी, the square will cancel this root. So I'll get AB equals to under root 625 is actually 25. So the length of AB is 25 centimeter. This is my answer. ठीक है जी. सो समटाइम्स द क्वेश्चन विल कम विदाउट द डायग्राम, सो इट्स लाइक आप लोग कन्फ्यूज नहीं हो जाना. जस्ट यू हैव टू मेक द डायग्राम फर्स्ट एंड देन यू हैव टू सॉल्व द क्वेश्चन. ओके, नाउ दिस क्वेश्चन इज फॉर यू. पहले डायग्राम बनाएं और फिर सॉल्व करें जल्दी से.
सर द आंसर आई एम गेटिंग इज 44.8 meters. ओके, यू आर गेटिंग 44.8 मीटर्स. So, I'm having the same one. Okay, I got one more vote for 44.8. G, waiting for others. Then I also got the same answer. Okay. अच्छा, मैं सॉल्व कर देता हूँ. जिन्होंने अभी तक नहीं या कहीं पे फंसे में ईमेल वो देख लीजिए. फर्स्ट आई हैव टू ड्रॉ टू लाइंस. आई नो दैट माय एंगल आर इज़ 90, सो आई हैव टू ड्रॉ स्क्वायर हेयर लाइक दिस. दिस इज़ माय आर, देन आई हैव टू जॉइन दीज टू लाइंस. दिस इज माई पी, दिस इज़ माई क्यू. ठीक है, नाउ आई नो दैट पी क्यू इज़ 35, पी आर इज़ 28, and I need to find the value of QR. ठीक है, I'm writing centimeter, centimeter. Now I know that what is my formula. My formula is hypotenuse square. So in this triangle, opposite of 90 degree is QP. So I will write QP square equals to the sum of square of other two sides. So it's RP square प्लस क्यू आर स्क्वेयर. ठीक है, आई एम सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यूज. आई नो दैट क्यू पी इज 35 स्क्वेयर. आई एम हैविंग द वैल्यू ऑफ आर पी, दैट इज 28 स्क्वेयर, एंड आई नीड द वैल्यू ऑफ क्यू आर, सो क्यू आर विल रिमेन क्यू आर. नाउ आई नो दैट मुझे क्यू आर को सेपरेट करना है, मुझे उसकी वैल्यू निकालनी है. सो आई हैव टू शिफ्ट दिस 28 स्क्वायर टू लेफ्ट हैंड साइड. सो इट विल बिकम 35 स्क्वायर माइनस 28 स्क्वायर इक्वल्स टू क्यू आर स्क्वायर. माइंड दिस थिंग, देयर इज़ अ एडिशन साइन हियर. मैंने 28 को अगर वहाँ शिफ्ट करना है तो डेफिनेटली आई हैव टू चेंज द साइन. अगर यहाँ पर ये ऐड हो रहा है तो लेफ्ट हैंड साइड पर जाके वो माइनस हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा. So I got negative here, 28 square. Ab I will use the calculator for the answer is 35 square minus 28 square. I'm getting 441. 441 equals to QR square. So definitely I have to under root this thing because I need the value of QR. This square will cancel this root and under root 441 is 21. 21 is my answer. 44.8 is not the answer. QR is equal to 21. ये आप लोग गलत आंसर्स आए. आप लोगों को मिस्टेक्स अपनी पता चली हैं? Yes, sir. You have to first recognize that which side is hypotenuse. आपने वही चीज़ें थ्योरम में डालनी. समटाइम्स वो हाइपोटन्यूज गिवन दे देता है, यू हैव टू फाइंड द लेंथ ऑफ अदर साइड. सो यू हैव टू चेंज योर सोल्यूशन अकॉर्डिंग टू द स्टेटमेंट. तो अब देखो, इसने हमें दे गेव अस द हाइपोटन्यूज और अननोन वैल्यूज ने किसी और साइड को कर लिया. सो आई शिफ्टेड 28 टू द लेफ्ट हैंड साइड विद द नेगेटिव साइन. This is how I got QR, which is 21 centimeter. I hope the concept is clear. कोई problem नहीं होगा इसमें. Well, G, find the length of unknown sides.
Now we are having advanced level questions. Advanced level का तो खैर ये advanced के basics ही हैं, ये इतने कोई ख़ास मुश्किल नहीं है. लेकिन now we are having two triangles, three triangles, four triangles, five, six, seven, maybe different triangles. और वो बहुत ज़्यादा भी हो सकते हैं. दे आर कनेक्टेड विद ईच अदर एंड दे विल गोइंग टू आस्क अस दैट यू हैव टू फाइंड द अननोन साइड्स. वो कोई भी साइड अननोन कर देगा और उसको कहेगा दैट प्लीज़ फाइंड दैट साइड. द ओनली थिंग यू आर हैविंग इज दिस फार्मूला. हाइपोटेन्यूज स्क्वायर इज इक्वल्स टू, आई एम जस्ट राइटिंग, बेस स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर. आपके पास सिर्फ ये वाला फार्मूला है जो अभी हम लोगों ने पढ़ा. हमने सिर्फ यही फार्मूला, वी हैव टू यूज ओनली दिस फार्मूला एंड वी हैव टू फाइंड द अननोन वैल्यूज. सो हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं. ही सेइंग इन ट्राइंगल ए बी सी एंगल सी इज 90. सी एंगल सी इज 90, सो ऑब्वियसली गिवन हियर पी लाइज ऑन बी सी. देयर इज अ पॉइंट पी जो लाए कर रहा है बी सी के ऊपर, ठीक है, सच दैट बी पी इज 21. It's B, the length of BP is 21, PC is 15, वो ये given है PC, and AB is equals to 25, AP, this is AP, see this line, which is 25, okay, we have to calculate the length of AC, कोई मुझे बताएगा, थोड़ी सी hint देगा that sir, how can we find AC, any one of you? ओके कोई भी नहीं है तो मैं आपको बताता हूँ. आप लोगों को इस पूरे इसमें कितने ट्राइंगल्स नज़र आ रहे हैं? एनी वन ऑफ यू, इसमें कितने ट्राइंगल्स हैं? कितने सर? टू. ओके टू, मुझे तो टू नहीं नज़र आ रहे, ज़्यादा नज़र आ रहे हैं सर. थ्री. थ्री ट्राइंगल्स, ओके. वेल ट्राइंगल यहाँ पे तीन है, एक ये वाला ट्राइंगल है स्मॉलर वन, एक ये वाला ट्राइंगल है, एंड एक अगर मैं पूरा ये वाला ट्राइंगल लूँ, कंसिडर करूँ तो द होल ऑफ दिस ट्राइंगल. अब मुझे बताओ कि इन तीन ट्राइंगल्स में से मैं यहाँ बना देता हूँ. द फर्स्ट वन इज़ दिस वन, द सेकेंड वन इज़ लाइक दिस वन, एंड द थर्ड वन इज़ द होल दिस वन. ये भी राइट एंगल है और ये भी राइट एंगल है, ये वाला. अब मुझे बताओ कि इनमें, वेल मैंने खुद ही बता दी, ये राइट एंगल ट्राइंगल हमारे पास दो आ रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ आपको जहन में रखनी चाहिए. यू आर हैविंग ओनली टू राइट एंगल ट्राइंगल्स, ये वाला राइट एंगल नहीं है. इट मीन्स अगर पाइथागोरस अप्लाई करना चाहूँ तो वो इस पर अप्लाई हो जाएगा और थ्योरम इस पर भी अप्लाई हो जाएगा. ओके अब हम क्वेश्चन पे आते हैं. ही सेड दैट फाइंड द वैल्यू ऑफ ए सी. जब मैंने ए सी को देखा तो ये वाली लेंथ मुझे नज़र आई. मैंने चेक किया कि ए सी के साथ राइट एंगल ट्राइंगल कौन सा अटैच है. ये वाला अटैच है ए सी के साथ, एंड इवन ए सी के साथ बड़े वाला ट्राइंगल भी अटैच है. यही बात है ना. नाउ आई हैव टू सी कि मेरे पास दोनों साइड्स अवेलेबल हैं जो मुझे एसी के अलावा चाहिए. जब मैंने इस छोटे वाले ट्राइंगल को देखा तो दोनों साइड्स मेरे पास अवेलेबल हैं. इट मीन्स मैं ये छोटे वाला ट्राइंगल यहाँ बना रहा हूँ. आई एम हैविंग ए सी हियर, दिस इज बी, दिस इज 25 सेंटीमीटर, दिस इज 15 सेंटीमीटर. कैन आई फाइंड ए सी नाउ? सिर्फ इस ट्राइंगल को देखें. कैन आई फाइंड ए सी? यस सर. किस तरह फाइंड करूँगा? मुझे फार्मूला लिखवा दें, से फॉर्मूला लिखवा दें. वट आई हैव टू राइट फर्स्ट, वट इज माई हाइपोटेन्यूज? इट्स 25, बट फर्स्ट आई हैव टू राइट द अल्फाबेट्स. इट्स ए पी स्क्वायर, माई हाइपोटेन्यूज इज ए पी. नाउ आई कैन राइट द अदर टू साइड्स, ए सी स्क्वायर प्लस पी सी स्क्वायर. दैट्स इट. Now I have to substitute the values. I know that my AP is 25 centimeter square. My AC is unknown. I have to find the value of AC. What about PC? That is 15.
अब क्या करूंगा? एनीवन? सर एसी स्क्वायर को लेफ्ट हैंड साइड पे ले जाएं। जी, वी हैव टू शिफ्ट 15 हियर, सो इट्स एसी स्क्वायर। नाउ आई जस्ट हैव टू यूज कैलकुलेटर। 25 स्क्वायर माइनस 15 स्क्वायर, दैट इज इक्वल्स टू 400। नाउ आई हैव टू यूज द स्क्वायर रूट हियर। So under 400 is actually 20. So I got the value of AC, which is 20 centimeter. So my first question theek ho gaya, 20 centimeter. I got the answer. Now the second is AB. I need the value of AB. So AB is my this length. See this length, this one. ये मेरी ए बी आ गई है पूरी। नाउ आई नीड दिस लेंथ, क्या करूंगा? एनीवन, कोई मुझे बता सकता है कि मैंने इन तीन ट्राइंगल्स में से कौन सा ट्राइंगल यूज करना है टू फाइंड द वैल्यू ऑफ ए बी? ट्राइंगल ए बी सी। ट्राइंगल ए बी सी, एक्सेलेंट। इट मींस दैट यू वी हैव टू यूज द थर्ड वन। अच्छा, मैं इसे ज़रा थोड़ा रेस कर देता हूँ यहाँ पे, ताकि हमारे पास थोड़ी ज़रा स्पेस बन जाए। ओके जी, वी हैव टू फाइंड द लेंथ ए बी सी, सॉरी ए बी। मैं ये बड़े वाला ट्राइंगल यूज़ कर रहा हूँ, ए बी एंड सी। So ye length I just need to find. I know that what is my value of AC? Any one of you? Koi bata sakte hai AC kya value hai? Sir, 20. 20. It's like quite 20, obvious. 20. Abhi humne find out kiya. We know that the value of AC is 20. What about BC? 21 plus 15. Excellent. We have to add these two lengths. Excellent boy. 21 plus 15. 21 plus 15 will give me 36. It means that the total length of BC is 36. And this is my right angle 90 degree ye ban raha hai. So formula, any one of you jo mujhe help out kare formula mein, what I have to write? AB square plus BC square plus AC square. No, AB square is equal to BC square. Is equals to, yeah. Is equals to, it's not plus. BC square then? Plus AC square. Excellent, excellent. Now I just need to substitute the values. So I'm not having the value of AB. BC is 36 square. AC is 20 square. So 36 square plus 20 square, I'll get 1696. So AB square is equals to 1696. Now I have to root the values. AB is equals to 1696 root will give me 41.18. आ रहा है मेरे पास 41.18. So this is the value of AB now. ठीक है? So I can write 41.18 here. Okay, ji, this is how we are going to solve for different lengths when we are having two or three triangles attached with each other. Got it? So confused now, jana kisi bhi jagah pe one by one sari cheeze aap logo ne calculate karni hai. Jo bhi unknown value length hoti hai, like here, first we are having AC. So you have to check that AC is attached with which triangle, to, or specifically which right angle triangle. अगर आपको पता चल जाए कि ये वाला एक triangle right angle है और ये वाला भी एक right angle है, so मैं कौन सा use करके मुझे easily values पता चल सकती हैं? तो मुझे यहाँ पर जब मैंने देखा that AC is attached with a smaller right angle triangle and I see that 25 is also given, 15 is also given, all of the two sides are given, मैंने डायरेक्टली पाइथागोरस लगा के थर्ड साइड फाइंड कर ली।
बस ज़्यादा और डीप में जाने की जरूरत। वो आप थोड़ा सा फिर से एक्सप्लेन कर सकते हैं? कौन सा? सही, जो हाइपोटेन्यूज वाला आपने बताया था, वो एक्चुअली मैंने थोड़ा सा लेट क्लास ज्वाइन की थी तो इसलिए मुझे। ओके, हमारे पास राइट एंगल ट्रायंगल होता है। राइट एंगल ट्रायंगल का आपको पता है यस सर क्या होता है? राइट एंगल ट्रायंगल मुझे बताएंगे आप? द राइट एंगल ट्रायंगल वो 90 डिग्री वाला होता है। 90 डिग्री वाला मीन्स उसकी दो साइड्स 90 डिग्री से ज्वाइन हुई हुई होती हैं, ठीक है? और 90 डिग्री में इस तरह का एक स्क्वायर बन रहा होता है। हाइपोटेन्यूज हमेशा 90 डिग्री के ऑपोजिट वाली साइड होगी। दैट्स इट, बस ये हम आप लोग जहन में रखें। दिस इज द लॉन्गेस्ट साइड ऑफ राइट एंगल ट्राइंगल एंड इन मैथमेटिक्स वी टर्म दिस साइड एज हाइपोटेन्यूज, ठीक है? सिर्फ राइट एंगल ट्राइंगल की जो लॉन्गेस्ट साइड है उसका नाम हाइपोटेन्यूज है, बस। अब पाइथागोरस ने जो थ्योरम दिया उसने लॉन्गेस्ट साइड सबसे पहले रखी। पाइथागोरस सेट हाइपोटेन्यूज स्क्वायर एक्चुअली इक्वल है सम ऑफ स्क्वायर of other two sides. ठीक है जी, बस हाइपोटेन्यूज स्क्वायर आ गया अपने सम ऑफ स्क्वायर। अगर यहाँ पे जो भी वैल्यूज हैं उनके दोनों के सम ऑफ स्क्वायर्स लाइक दिस, ये जिस तरह मैंने लिखा हुआ है, और ये पाइथागोरस थ्योरम भी लिखा, बस ये हम लोगों ने पढ़ा था पाइथागोरस ने, बाकी हमने सिर्फ अप्लाई किया अभी पाइथागोरस। ठीक है जी, okay, we are moving to the next question. Yes, sir. Okay, again, ये वाला मैं खुद करता हूँ, इसके बाद मेरे ख्याल से प्रैक्टिस क्वेश्चन है फॉर यू, ठीक है? ये वाला हम करते हैं। ओके, दिस इज द होल ट्राइंगल इन फ्रंट ऑफ अस, सो वी हैव टू फाइंड एच आर नाउ, ठीक है जी? हमें एच आर पहले फाइंड करना है। वेयर इज एच आर? दिस वन, दिस इज एच आर। अच्छा, क्या चीज़ पहले मैंने देखनी है? दैट एच आर इज अटैच विद विच ट्राइंगल्स? इट्स ओनली अटैच विद द स्मॉलर वन, सी, सिर्फ ये वाले ट्राइंगल के साथ अटैच है। ओके जी, पहली चीज़ मुझे पता चल गई, दैट इट इज अटैच विद द स्मॉलर वन एंड दिस ट्राइंगल इज ऑल्सो अ राइट एंगल ट्राइंगल। आई हैव टू सी दैट वेदर द अदर टू साइड्स आर गिवन 19 and 13। सो मेरा सारी चीज़ कंप्लीट हो गई। आई जस्ट हैव टू अप्लाई पाइथागोरस हियर एंड आई हैव टू फाइंड एच आर। मैं अभी आपको बताता हूँ पाइथागोरस में मैंने क्या रखना है। पहले कोई फार्मूला लिखवाएगा मुझे इस ट्राइंगल का? जी, एनी वन ऑफ यू? एच के, एच के स्क्वायर इक्वल्स टू एच आर स्क्वायर, एच आर स्क्वायर प्लस आर के स्क्वायर। Excellent, r k square, that's it. Now I have to substitute the formula. So h k is actually 19 square equals h r is unknown, r k is 13. ठीक है, just 19 square negative 13 square is equals to h r square. 19 square minus 13 square, I'm getting 192 hr square. I have to take root on both sides, so it's root 192 is actually equals to 13.86, or I can write 13.9 only. ठीक है, so I got hr 13.9. so my first question is solved. It's 13.9 centimeter. Now I have to go to QK. Now HR is 13.9. I need to find QK now. QK is this side only. G. कोई मुझे जनरल बताएगा कि QK अब मैं किस तरह फाइंड करूँगा? कोई जो आपके जहन में आ रही है चीज़ मुझे बता दें। I need to find QK now. This is QK. क्यू के किसी ट्राइंगल के साथ अटैच नहीं हो रहा, ये तो एक इट्स लाइक अ क्वाड्रिलेटरल टाइप थिंग।
क्या करेंगे हम? First we need 13.986. Sorry? Sir. जी जी. Sir, we can take the whole triangle PQR और जो Q से R तक सारी जगह we will calculate the total value और फिर 13 को उसमें से subtract कर लें. Excellent, excellent, excellent. जी. The thing is, I cannot find QK. जिन बच्चों को थोड़ा नहीं समझ आ रहा है, please आप लोग बहुत focused रहना. Now QK is not attached with any triangle here. के जिस पे मैं right angle triangle का Pythagoras theorem use करके I can find out the value of QK. No, it's not possible. Possibility है क्या? Possibility ये है कि मैं ये पूरा triangle अगर consider करूँ. ठीक है? I consider the whole triangle. अगर मैं पूरा triangle consider कर रहा हूँ तो I know that this is a right angle triangle. And अगर मैं QR पूरा इसका find कर लूँ, QR find कर लूँगा by using the Pythagoras और उस QR में से KR subtract कर दूँ तो I will get this length. मैं भी आप लोगों को यहाँ पे elaborately बता देता हूँ. This is the whole triangle PQR, P, Q and R. This is my right angle. In actual, PQ is 33 centimeter and PR is actually 13 plus 6.9 मेरे पास हो जाएगा 19.9. ठीक है? So I just add 6 plus 13.9, I get 19.9. Got it? So 13 centimeter, 19.9 centimeter. I'm going to find out the value of QR. QR मेरे पास given नहीं है तो मैं पूरी find कर रहा हूँ. So I will use the Pythagoras here. मैं direct use कर रहा हूँ. 33 square equals to 19.9 square plus QR square. Now 33 square minus 19.9 square is equals to QR square. 33 square minus 19.9 square. I'm getting the value 692.99. So I'm just writing 693 QR square. Now I have to take the root on both sides, the square root. Square will cancel the root. So it's root 693. 26.32 mere paas answer aa raha. So I got the value of QR, which is 26.3 centimeter. Ab is QR ka kya fayda hua? Mere paas ye, I got the whole length of QR, which is 26.3 centimeter. मुझे तो वैल्यू क्यू के की चाहिए. सो मैं अब क्या करूँगा? आई विल सब्ट्रैक्ट दिस लेंथ. अगर मैं इस पूरी लेंथ में से के आर को सब्ट्रैक्ट कर दूँ तो आई विल गेट द वैल्यू ऑफ क्यू के. सो क्यू आर माइनस के आर विल गिव मी द वैल्यू ऑफ क्यू के. सो आई नो क्यू आर इज 26.3 माइनस KR is 13, so 26.3 minus 13, answer minus 13 is 13.32. Got it? So the value of QK is 13.3. This is my answer. आई होप द कॉन्सेप्ट इज़ क्लियर. सिर्फ हम लोग को एक यहाँ पर चीज़ करनी पड़ी है, दैट इज़ एक्स्ट्रा. वी हैव टू फाइंड द लेंथ ऑफ द होल साइड. क्यू आर हमने पूरा फाइंड किया और उसमें से के आर को सब्ट्रैक्ट कर दिया टू फाइंड द वैल्यू ऑफ क्यू के, बिकॉज ही आस्क अस द वैल्यू ऑफ क्यू के. सो 13.3 सेंटीमीटर आस्क अस द वैल्यू ऑफ क्यू के. सो आई वॉज बाउंड टू जस्ट फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ द होल लेंथ हियर. Then I have to subtract QR. That's it. ये सारा यहाँ पर तरीका हुआ. Well, I hope the concept is clear. किसी को जी जी. Do we have to write this on NEET copy?
जी, आप लोग नीट कॉपीज पे लिख लें या रफ पे लिख लें, बाद में नीट पे लिख लीजिएगा। ये लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है और मैंने आपको पहले भी कहा था कि मुझे प्लीज़ अपना नंबर्स भेजें। मेरे पास सिर्फ अभी कल शायद फाइज ने मुझे भेजा था, ओनली फाइज, उसके अलावा मुझे किसी ने नहीं भेजा। मैं यूट्यूब पे सर आई एम ऑल्सो सर ओके, मैं यूट्यूब पे ये डाल दूंगा। फॉर एग्जांपल आपके कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर हुए तो यू कैन वॉच इट लाइक 100 टाइम्स और 1000 टाइम्स ताकि आपके कॉन्सेप्ट थोड़े क्लियर हो जाए। ठीक है जी। सर कैन शेयर दिस क्वेश्चंस, सॉरी कैन शेयर दिस क्वेश्चन फॉर प्रैक्टिस, शेयर दिस क्वेश्चन दिस क्वेश्चंस। No, it's like the questions I copied from your D2 book. आप लोग वो chapter 10 में खोलें, आपको ये सारे questions नज़र आएंगे। So you can use D2 book for practice. मैं आपको पूरी assignment आज दूंगा as a homework. आपने ये सारे concept use करके दोबारा practice करनी होगी उनकी। Okay जी, now this is the last question of today's class. आप लोग ये find out करें। You have to find out the length of BQ and AC. This is AC. ठीक है, ये थोड़ा ज़रा उसमें आ गया वाटर मार्क में। अच्छा, यहाँ पे एक सिर्फ चीज़ है कि जो ये साइड है एंड दिस साइड, इसका क्या मतलब है इन दो लाइंस का? एनी वन ऑफ यू? देयर इक्वल, या द लेंथ्स आर इक्वल। इट मींस इफ यू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ दिस लेंथ ओनली, तो ये वाली भी यहाँ से लेके यहाँ तक की लेंथ यही वाली होगी। तो जल्दी से फाइंड आउट करें, बी क्यू फाइंड आउट करें पहले, एंड देन आई नीड द वैल्यू ऑफ ए सी। आई एम जस्ट कमिंग इन 2 मिनट्स, आप लोग फाइंड आउट करें, मैं फिर दोबारा क्लास ज्वाइन करता हूँ। जी, जिन जिन के जो जो वैल्यूज आते नहीं मुझे बताइएगा। सर पहले का 16 है। द वैल्यू ऑफ बी क्यू इज 16। ओके नो सर, 1 मिनट सर, इट इज 4। It is 4. Okay, it's 4. It's 4, sir. Okay, you just have to take the root. Okay, you got the value of BQ 4. It means that if BQ... I don't know that this answer is correct or not. If I'm just giving you the concept, if this is 4, this is also 4. So the total length is actually 8 centimeter. Because for AC, you have to utilize the bigger triangle. So aap logon ko 8 centimeter required. Assalamu alaikum sir. Sir, I'm Aish and today is my first class of IGCSE 1. I need your number to ask a few things about math. Can I have it? Ji, bilkul you can have it. Mujhe aap apna number. Thank you sir. Wait. I'm just writing down my number. Okay.
Okay, sir. Thank you, sir. You're welcome. I'll call you after class. Sure. जी, व्हाट अबाउट एसी? इतना लंबा टाइम तो नहीं लगना चाहिए वैसे. 8:05. सॉरी, 8:05 से. 8:05. ओके, आई गॉट वन आंसर. 8:05. सर 8:05. ओके, वन वोट. Eight point five, sir. One more. Sir, 8:05. Okay, three votes are gone. This means that this 8.5 Wazir Azam can become. So it's 5 square equals to 3 square plus BQ square. So it's 5 square 25 negative 9 BQ square. So BQ is actually 4. 25 minus 9 is 16, and under root 16 is 4. So first, the first answer is correct. Then I told you if this is 4, this is also 4. Now I need to find AC. अगर मैं अपनी फिर, oops, ये right angle. I'm sorry, ये right angle नहीं है, लेकिन हम consider कर लेते हैं इसे right angle. So my BC is 8 centimeter, my AC is unknown, and my AB is 3 centimeter. So by using the Pythagoras theorem, AC square equals to 9 plus 64. Okay, AC square is equals to 9 plus 64 is 73. Yes, so under root 73 is 8.5. Excellent, ji. So mera word bhi 8.5 ko chala gaya, and now 8.5 is over prime minister. Ab inka jo dil karta hai wo karein. ठीक है जी, दिस इज़ द लास्ट क्वेश्चन. बस हम लोगों ने आज बहुत ज़्यादा पढ़ लिया. इतना ज़्यादा पढ़ना जो है वो सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, लेकिन हम लोगों ने पढ़ लिया. अभी मैं जब मैं फ्री होंगे क्लासेस लेके सारी आई जी टूज़ की और एक्सेल टू की, आई विल पोस्ट एन असाइनमेंट फॉर यू. असाइनमेंट में क्वेश्चन होंगे आपके पास, एंड इवन आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट के क्वेश्चन के साथ आंसर्स भी लिख दूँ, ताकि आप लोग खुद अपना एनालिसिस कर सकें कि दैट इफ़ यू सॉल्व द क्वेश्चन यू आर गेटिंग द राइट आंसर्स और नॉट. ठीक है, दिस इज़ माई नंबर अगेन. आई एम अगेन टेलिंग यू, प्लीज़ टेक्स्ट मी फ्रॉम योर व्हाट्सएप नंबर, जो भी आपका, विद योर नेम, योर कैंपस, मैं ताकि ग्रुप बना सकूँ आप लोगों के. तो मेरे पास से 5-6 बच्चे हैं, मैं आज ग्रुप बना दूंगा उसमें. फिर हम ग्रुप में जो, फॉर एग्जांपल, असाइनमेंट में जो क्वेश्चन किसी से सॉल्व नहीं होता, तो वो असाइनमेंट ग्रुप में थ्रो कर देता है, दैट आई एम लाइक कन्फ्यूज इन दिस स्टेप, और आई एम कन्फ्यूज लाइक मेरे पूरा क्वेश्चन ही सॉल्व हो रहा, कैन एनी वन सेंड मी द सोल्यूशन. तो वहाँ पे जो दूसरे बच्चे हैं वो उसको हेल्प आउट करके सॉल्यूशंस भेज के, या इवन किसी से भी सॉल्व नहीं हो रहा, तो मैं फिर आप लोगों को सॉल्यूशन भेज देता हूँ कि ये इस तरीके से होगा. और अगर मेरे से भी सॉल्व नहीं हो रहा, तो फिर हम कुछ भी नहीं कर सकते. वैल, ऐसी कभी नौबत आई तो नहीं है, लेकिन अगर मेरे से भी सॉल्व नहीं हो रहा, तो एच ओ डीज आ जाएंगे फिर बीच में. एच ओ डीज फिर हमारी हेल्प आउट कर लेंगे, लेकिन ऐसा कभी हुआ नहीं. आई एम जस्ट किडिंग. So it's 0334-543-2192. This is my number. Please, please drop a text. I will just make a group for you. And assignment number one will be posted today. हम लोग उसमें कोई क्वेश्चन मुश्किल भी मैं एक दो डालूंगा, ताकि आप लोग ज़रा अच्छे आप ब्रेन स्टॉमिंग करके अपना वो कर सकें. एंड देन इंशाल्लाह हम लोग कल जो है इसका जो प्रैक्टिकल यूज़ है पाइथागोरस का, वो वाला करेंगे. देन हमारा चैप्टर ख़त्म हो जाएगा स्ट्रेट अवे. इट्स लाइक वेरी स्मॉल चैप्टर. ठीक है जी, सो फॉर द टाइमिंग अल्लाह हाफिज़. आप लोग थोड़ा रेस्ट करें, फिर 10:20 पे नेक्स्ट क्लास ले लीजिएगा.